मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? अच्छे हो? अच्छे हो गए, स्वस्थ हो गए, मस्त हो गए। शाम का टाइम है, 9:30 हो रहे हैं, नहीं 9:46 हो रहे हैं, नहीं 9:45 हो रहे हैं। दूध उबल गया है, सब्जी बन गई करेले की। साथ आलू आलू कह रहे कांदा और करेले की भाजी बनाए हैं। रोज मसालेदार सब्जी में जाती खाते खाते। और ये दूध है। कहते अभी ये बिस्किट खा रहे हैं और पानी खा रहे हैं। हाँ, खाने का टाइम है बाबू, ये बिस्किट खाने का टाइम नहीं है, ठीक है? पार्ले जी दिखाओ, ये पानी बिस्किट पार्ले जी देख रहे हैं। पार्ले जी दिखाओ बाबू, पार्ले जी खा रहे हैं। 9:45 बजे रात, खाने का टाइम है। हाँ बताओ, तुमको क्या दिक्कत है? अपनी वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बाय बाय।